हाँ तो दोस्तों फिर से आ चुका हूँ एक नए वीडियो के साथ। तो ये वीडियो जो है थोड़ा सा लेट हुआ है क्योंकि दोस्तों थोड़ा सा मुझे काम था इसलिए थोड़ा लेट आया है। लेकिन अब से जो है रेगुलर वीडियो आएंगे, आप लोग चैनल पर बने रहिएगा। अगर लाइक नहीं है तो लाइक कर दीजिए वीडियो को और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो शायद आप लोगों को पता चल ही गया होगा कि आज का वीडियो क्या होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आज का वीडियो भी ड्रिल मशीन के ऊपर होने वाला है। तो फिर से मैं जो है आपको एक्सेसरीज दिखा दे रहा हूँ, इसके साथ क्या क्या आया था। मैंने पहले भी दिखा दिया है लेकिन शायद किसी और लोगों ने नहीं देखा होगा। जो हमारे चैनल में नए हैं वो लोग शायद नहीं देखे होंगे, तो इसलिए मैं दिखा रहा हूँ। तो ये देखिए इस तरीके से आया था। तो चलिए मैं अभी क्या क्या टेस्टिंग करने वाला हूँ मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। सबसे पहले जो इस बैटरी को इसको चार्ज कर लेते हैं, फुल चार्ज कर लेंगे क्योंकि बहुत दिन से जो है मैंने बैटरी को चार्ज में नहीं लगाया था। तो चलिए इसको जो है चार्ज कर लेते हैं पहले। जैसे कि आप लोगों को पता है पिछले वीडियो की तरह इसी वीडियो में भी मैं आप लोगों को 2-3 चीज़ों का टेस्टिंग करके दिखाने वाला हूँ। तो इसमें जो है पहले मैं बड़ा वाला बीट ले रहा हूँ। ये देखिए ये जो बीट है ये करीब 6 से 6.5 mm का ये जो है बीट है। तो इससे मैं पहले आपको पीवीसी पाइप में और वुड पे होल करके दिखाने वाला हूँ। इसके बाद आप लोगों को स्क्रू से भी टेस्टिंग करके दिखाने वाला हूँ। उसके बाद दोस्तों मेन टेस्टिंग होगा इसका जो है कंक्रीट पर, मतलब दीवार पर होल करके देखेंगे ये होल कर पाएगा नहीं। तो कंक्रीट के लिए मैं बीट भी खरीद के लाया हूँ। तो चलिए ज़्यादा मैं अभी बात नहीं करूँगा, आप सिर्फ टेस्टिंग को देख लीजिए। चलिए मैं इसका टेस्टिंग अभी शुरू करता हूँ।